ऑटो दिखाओ, गाड़ियाँ दिखाओ। ये कैंडिडेट शूट हो रहा है यहाँ पर। ये किसी सामने को का ये प्री वेडिंग शूट करना है तो सामने, आ जा सकते हैं यहाँ पर। नहीं, ये सामने चन्नानगुट्टा चौरस्ता है। ये चन्नानगुट्टा चौरस्ता। चन्नानगुट्टा चौरस्ता है ये। उसी वाला उधर दिखा। हाँ वहीं जा। गुट्टे का ब्रिज पतला है। ऊपर करो। ये फलकनुमा ब्रिज के नीचे का हिस्सा है ये पूरा। सैलाब बह रहा है यहाँ पे तो, पूरा सैलाब। यहाँ लोगों को बचाने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे ऊपर। हर कोई अपने अपने घरों में बैठे हुए हैं। सजा ट्यूपान डाल के छोड़ रहे हैं लोगों को बुलाने के लिए, आने के लिए सब जने। पूरी मल्टीमीडिया प्रेस, पूरे लोग फंसे हुए हैं वहाँ पे।